अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सारे खैरियत से होंगे। आज इस्लामाबाद में बारिश हुई है और मौसम जो है ना बहुत खुशगवार हो गया है। और ये देखें कि ये रावल डैम के मनाज़िर हैं और बड़ा ही बेहतरीन किस्म का मौसम हो गया है। और ये आसमान के ऊपर भी काफ़ी सारे अभी भी जो है ना बादल छाए हुए हैं। ये देखें बड़े प्यारे प्यारे बादल हैं और मौसम जो है बड़ा खुशगवार हो गया है। ये देखें ये लाइटें नज़र आ रही हैं, ये पार्क में भी लाइटें हैं। और ये भाई लोग जो है ना एक रावल डैम का जजीरा है उसके ऊपर क्रिकेट खेल रहे हैं। और ये जो है ना ये भी बनी गाला है और यहाँ के ऊपर भी लाइटें आपको नज़र आ रही हैं। शाम का वक्त है और रोशनी जो है ना अभी कम हो गई है और बहुत बड़ा ही बेहतरीन किस्म का प्यारा व्यू है और ठंडी ठंडी हवा चल रही है। तो ये आप देखें और हमें कमेंट सेक्शन में